चलो बच्चों, आज हम आपको और भी अच्छे खिलौने दिखाने वाले हैं। यहाँ जंगल में देखते हैं ये क्या। वो ये क्या एरोप्लेन। देखिए दोस्तों, कितना प्यारा एरोप्लेन है। हम यहाँ पर हमें क्या खिलौने मिलने वाले हैं। वाव, ये क्या है। ट्रैक्टर। वाव, कितना प्यारा ट्रैक्टर है। देखिए इसके 6 पहिए हैं ट्रैक्टर में। बहुत ही लाजवाब ट्रैक्टर है। तो आगे देखते हैं और हमें क्या मिलता है यहाँ पे खिलौना। वाह, ओ नो नो, ये क्या है। ट्रक। वाह, कितना सुपर ट्रक है। देखिए इसके भी 6 पहिए हैं ट्रक में। बहुत ही सुंदर ट्रक लग रहा है। ये बच्चों, और भी खिलौने आपको हम दिखाते हैं। जंगल में देखते हैं हमें क्या मिला। वाह, रैबिट। वाह, कितना प्यारा रैबिट है। देखिए बच्चों, बहुत ही लाजवाब रैबिट लग रहा है। बहुत ही सुंदर। और भी खिलौने आपको हम दिखाते हैं। यहाँ पे देखते हैं जंगल में क्या मिलता है। वाह, ये क्या पड़ा है यार। वो नो नो, ये क्या। शेर। वाह, कितना प्यारा शेर है बच्चों। देखिए बहुत ही सुंदर। देखिए बच्चों, कैसा लग रहा है आपको। चलो बच्चों, और भी देखते हैं। तब तक आप हमारे चैनल को जल्दी जल्दी से सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। ये देखिए दोस्तों, वाह, ट्रेन। कितनी प्यारी ट्रेन है बच्चों। देखिए इस पे सुभाष चंद्र बोस जी का फोटो लगा हुआ है। आपको दिख रहा है या नहीं, कमेंट करके जरूर बताएं। अभी आपको हम खिलौने यहाँ पर दिखाते हैं। देखते हैं क्या मिलता है। वाह, ये क्या। ये तो जेसीबी है। देखिए बच्चों, कितनी प्यारी जेसीबी। वाह, कितनी सुपर जेसीबी। 4 पहिए वाली। देखिए बहुत ही सुंदर जेसीबी है। बहुत बड़ी जेसीबी है। बहुत प्यारी लग रही है। दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। एक बार फिर से हम आपको कुछ इंटरेस्टिंग खिलौने दिखाने वाले हैं। चलिए दोस्तों, जंगल में ढूंढते हैं हमें क्या मिलता है। देखते हैं ये क्या पड़ा हुआ है दोस्तों। देखिए, वाह, झूला। वाह दोस्तों, कितना प्यारा झूला है। देखिए दोस्तों, आप भी इस झूले पर अगर झूलना चाहें तो कमेंट करके जरूर बताएं। आइए दोस्तों, और भी खिलौने हम ढूंढने वाले हैं। यहाँ पर देखते हैं ये क्या मिलता है। ये क्या पड़ा हुआ। वाह, ढोलक मास्टर, जिसे हम डोरेमोन कहते हैं। कितना प्यारा है। इसका हमने एक नया नाम रखा है, ढोलक मास्टर। ये दोस्तों, और भी खिलौने ढूंढने वाले हैं हम। यहाँ पर देखते हैं हमें क्या मिलता है। ये क्या पड़ा हुआ है। वाह, कितना सुपर खिलौना। देखिए दोस्तों, ये हमारे रेगिस्तान का सबसे सुपर जानवर है, जिसे हम ऊंट कहते हैं। कितना सुंदर लग रहा है। इस पे एक सवारी भी बैठी है। दोस्तों, और भी खिलौने ढूंढने वाले हैं हम। यहाँ पर देखते हैं हमें क्या मिलता है। ये क्या पड़ा हुआ है। वाह, शेर, जंगल का राजा। वाह, देखिए दोस्तों, कितना प्यारा लग रहा है शेर। दोस्तों, और भी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें प्लीज दोस्तों। और देखिए ये क्या हमें मिला है। वाह, कितना प्यारा है कबूतर। वाह, बहुत सुंदर कबूतर है दोस्तों।
चलिए दोस्तों चलते हैं हम आपको लेकर, यहाँ पर देखते हैं और क्या खिलौने मिलते हैं। ये क्या पड़ा हुआ है, वाह स्कूटर। वो नो, कितना प्यारा स्कूटर है, बहुत सुपर स्कूटर। दोस्तों देखिए कितना आत्मनिर्भर भारत। और भी खिलौने हम ढूंढने वाले हैं, यहाँ पर देखते हैं हमें क्या मिलता है। ये क्या दोस्तों, शिप, वाह कितना प्यारा शिप है दोस्तों, देखिए बहुत ही सुंदर लग रहा है दोस्तों। और भी खिलौने हम यहाँ पर ढूंढने वाले हैं, देखते हैं हमें आप अगला क्या खिलौना मिलने वाला है। ये क्या पड़ा हुआ है दोस्तों, उठाकर इसे देखते हैं। वो नो, हेलीकॉप्टर, वाह। देखिए कितना प्यारा हेलीकॉप्टर है दोस्तों। देखिए मेरे प्यारे दोस्तों, ये इतने सारे खिलौने हमें यहाँ पर मिले हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके आप जरूर बताइएगा। जल्दी जल्दी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।